क्या आप मुझसे शादी करोगे? बाबू देखो, मेरे पास बहुत सारा पैसा है। ये देखो मेरे पास BMW गाड़ी। क्या अब भी आप मुझसे शादी नहीं करोगे? अरे नहीं, आप मुझसे शादी करो। ये देखो मेरे पास मोतियों से जड़ी हुई ड्रेस है और मैं आपके लिए यह गुलदस्ता लाई हूँ। अरे नहीं बाबू, तुम इससे शादी मत करो, मुझसे करो। नहीं, मुझसे शादी करो। किससे करूं? किससे करूं? अरे बेटा रुको, मैं आ रहा हूँ। क्या ये तुम्हारे पापा हैं? मैं तो सोचा था कि तुम कोई अमीर घर से हो, लेकिन तुम तो एक नंबर के फटीचर आती हो। हेलो बेबी, तुम मंडप तैयार रखो, मैं आ रही हूँ तुमसे शादी करने के लिए। अरे बेटा ये तो चली गई। कोई बात नहीं पापा। अरे रानी, क्या तुम भी मुझसे शादी नहीं करोगी? अरे रानी भी चली गई। चलो पापा घर चलते हैं। अरे राजू रुको, मैं करूंगी तुमसे शादी। ये लो कुछ पैसे और अपने पापा का अच्छे से इलाज कराओ। मैं दूसरी लड़कियों की तरह नहीं हूँ जो सिर्फ तुम्हारी दौलत से प्यार करती हैं। अरे नहीं रानी, इन पैसों की कोई जरूरत नहीं। राजू तुम दिल के बहुत अच्छे हो। देख लेना, ये सभी लोग तुम्हारी वीडियो को जरूर लाइक सब्सक्राइब करें।